हाय दोस्तों, मैं श्री नानालाल डी मेहता उड़ान पुल, ये फ्लाईओवर ब्रिज के नीचे से मैं आपको संबोधित कर रहा हूँ। मैसूर ऑडिटोरियम, जिसका मैसूर एसोसिएशन हॉल भी बोलते हैं, जो कि माटुंगा में है, किंग सर्कल से नज़दीक है, माटुंगा सेंट्रल रेलवे स्टेशन से भी नज़दीक है। यहाँ पर कैसे पहुँचना है मैं बता दूँ। ये जो है महेश्वरी उद्यान है और ये जो रास्ता है ये आता है दादर और यहाँ से आता है साइन से। ये है VN महेश्वरी उद्यान। ये जो सामने दिख रहा है ये रास्ता आता है दादर से और ये जो रास्ता जा रहा है मैसूर ऑडिटोरियम, जिसको हम मैसूर हॉल भी बोलते हैं, मैसूर एसोसिएशन हॉल भी बोलते हैं। जैसे ही आप मैसूर हॉल जाने के लिए निकलोगे तो यहाँ पर महेश्वरी उद्यान के ठीक सामने VIP सर्कल ये जो दिख रहा है ये दुकान है। जो भी माटुंगा सेंट्रल रेलवे स्टेशन से आएंगे वो इसी रास्ते से आएंगे। यहाँ पे VIP सर्कल ये जो है दुकान, इसके आगे थोड़ा सा आप जाएंगे ये महेश्वरी उद्यान है। और ये जो सीधा जो रास्ता जा रहा है ये मैं आपको ले चल रहा हूँ मैसूर ऑडिटोरियम की तरफ। दोस्तों आप देख सकते हैं गार्डन फ्रेश, ये यहाँ पर दुकान है। सामने न्यू पंजाब है। ये जो रास्ता है वो आता है साइन से और ये जो गली जा रही है डायरेक्ट मैसूर ऑडिटोरियम। ये मद्रास काफ़े है। सीधा यहाँ से सिर्फ 2 बिल्डिंग 3 बिल्डिंग छोड़ने के बाद मैसूर ऑडिटोरियम आता है। यहाँ पे अरिहंत बैंक है और ये इस रास्ते से चलते रहिए। ये आप देख सकते हैं बैंक ऑफ इंडिया। इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा आगे जाओगे तो मैसूर ऑडिटोरियम आ चुका है। मैं आपको वहाँ तक लेके चलता हूँ। तो ये है मैसूर ऑडिटोरियम। तो ये है दी मैसूर एसोसिएशन मैसूर ऑडिटोरियम। यहाँ पे 2 माले पे 1 माले पे प्रोग्राम्स होते हैं। तो आप सभी का स्वागत है प्रोग्राम के लिए। आइए मैसूर ऑडिटोरियम में।